जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर वन मोर नवा निकोर व्लॉग। आज हम जा रहे हैं जी फैसलाबाद। आज हमें एक हेयरिंग टेस्ट करवाना है अपना समाज का, और साथ हम अपने शेफ़ के साथ कुछ खाएं पिएंगे। देखते हैं आज शेफ़ की कारीगरी, आपको दिखाते हैं। हमारा राइडर बाइक को बस शुरू कर दिया भगाना। ये शहर की दूर से निकलना है, फिर हम जनाब 100-110 पे जाएंगे, अल्लाह खैर करे। तो इंशाल्लाह लजीज़ अगले कुछ 40 मिनट में हम पहुंच जाएंगे। एक दो काम है वो करेंगे, फिर हम जनाब आपके साथ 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 गप लगाएंगे। उम्मीद करते हैं आप सब लोग, बड़े छोटे, पतले मोटे, लंबे, दरमियाने, मीडियम, सब बेहतरीन होंगे। अल्लाह पाक आप पे अपने ख़ास जो है वो हिफ्ज़ो मान में रखे, अपने ख़ास रहमत करे, हम सब की मसाइल परेशानियां दूर फरमाएँ, और हम सबको जो है ना ईमान पे रखें। इम्तिहान ना डर लग रहा जी है। ये रोड जो एक तरफ से जी बन रहा है, डेवलपमेंट है, अंडर डेवलप्ड है, तो इस वजह से एक तरफ जो है यूज़ हो रही है दोनों साइडों के लिए, आने वाले के लिए और जाने वाले के लिए भी। लोग ये तकरीबन कोई आधे किलोमीटर का रास्ता होगा, लेकिन लोग जो आते जाते हैं उनमें बेसब्री इतनी ज़्यादा होती है कि कहते हैं जी हमने ओवरटेक करना ही करना है। यार अल्लाह दे बंदे आराम ना आयो, अपना भी नुकसान करोगे, दूजे का भी करोगे, की फायदा है? समझाते नहीं हो यार, तुम इन्हों समझाया करो। और सुनाओ बाकी सब खैर खैरियत, घर बार सब ठीक हो? देख के ये है जी रोड की हालत। तो देखी देखी ओए होए मैं आ गए हूँ, और की है कि हटना, मैंने मिट्टी पाने ही जाना। चेक करें जी, जिसका जिधर दाल लगता है वो वहाँ पे दाल लगाता है, देख रहे हैं ना आप। इस टाइम हम मौजूद हैं जी जिड़ावाना फैसलाबाद रोड पे, और हम जो है सिटी जिड़ावाना से बाहर निकल चुके हैं इंशाल्लाह विद इन 40 मिनट्स। और सो हम पहुंच जाएंगे फैसलाबाद। तो अरे होया नहीं, लोग आ रहे हैं, लोग जा रहे हैं, हम भी आ रहे हैं, हम भी जा रहे हैं, आप भी हमारे साथ साथ रहे हैं। लो जी, अल्लाह का शुक्र है, परले बने हो जाए। देखो जा लेंगे यार, बहुत काला है ना मिट्टी पानी है। शाम का वक्त हो रहा है जी, धूप अब अल्लाह का शुक्र है कि कम हुई है, तो हम घर से निकल आए हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह पाक हम नासर है उन लोगों का जो बेचारे दोपहर में दिन के 2 बजे, क्योंकि गर्मी आजकल बहुत ज़्यादा है, तो जो लोग दोपहर में दिन के 2 बजे काम करते हैं, मशक्क़त मजदूरी करते हैं, अल्लाह पाक उनके लिए उनका रिज़्क़ जो है ना आसान फरमाए, बेहतर रिज़्क़ दे और मज़ीद आसानियाँ दे। बाकी हम पहुँचते हैं और आपसे मुलाकात करते हैं, एक सरप्राइज़ मारेंगे शेफ़ के रेस्टोरेंट पे, किधर है, क्या सीन है, क्या करता है, आज हमें क्या खिलाता है, शुगर चेक करते हैं उसका। तब तक के लिए आप हमारे साथ रहें, ठीक है? आज से मुलाकात होती है, रास्ते में साथ साथ आपको इंटरटेन करते जाएंगे। जी इस टाइम मौजूद हैं हम जी मक्कूआना, ये आप देख सकते हैं मक्कूआना बाईपास है। बस हम फैसलाबाद के हदूद में शामिल हो गए हैं, तो इंशाल्लाह 15 मिनट में हम पहुंच जाएंगे। सीधे हम जाएंगे क्लिनिक, वो जो हेयरिंग सेंटर का है जो भी है, एक डॉक्टर ने हमें रिकमेंड किया है, वहाँ से जाके हम हेयरिंग टेस्ट करवाएंगे। उसके बाद हम जो जैसे आपको बताया पहले शेफ़ को मिलेंगे, फिर हम एक दो छोटे छोटे काम करेंगे, फिर हम वापसी। और हम उम्मीद करते हैं कि वापस आते आते हमें थोड़ा टाइम हो जाएगा, अंधेरा हो जाएगा। तो बस ऐसी मसरूफियत चलती रहती है ज़िंदगी की, क्या करें जी, इंतज़ार करें, आपको पहुंच के मिलते हैं इंशाल्लाह। ये डॉक्टर निसर रहमान है जी, टेस्ट हमारा हो गया जी अल्हम्दुलिल्लाह, कोई ज़्यादा मसला नहीं है। तो बाकी अब हम रिपोर्ट लेके डॉक्टर को करवाएंगे चेक। टेस्ट हो चुका है जी, बस डॉक्टर साहब
जो है टेस्ट को, रिपोर्ट को अप्रूव करें और फिर हम निकलते हैं। शेफ़ को मिलते हैं जाके, उससे हम कुछ खाएंगे। अभी उसने हमें लोकेशन फॉरवर्ड कर दी है अपनी। राइडर साहब बैठे हैं, भूख शदीद लगी हुई है हमें, सही है। बाकी एक मट्टी हम पे बहुत पड़ी है आज। बाकी इंशाल्लाह अगले 10 से 15 मिनट में हम शेफ़ के पास पहुंचेंगे, उससे जाकर कुछ खाते हैं, फिर देखते हैं आगे, आपको साथ साथ अपडेट कर। नादरीन झूठा इंसान, ठीक है, एक पकड़ा है हमने आज इधर आके भी, सही है। हाँ देखो शर्ट चुकी हुई थी भाई। ਇਹ ਸਾਡਾ ਸ਼ੈਫ ਹੈ ਜੀ। ਉਹ ਪਹਿਲੀ 29 ਨੂੰ ਚੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ ਵਾਪਸ, ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੇ 4 ਵਜੇ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਰੱਖਦਾ। आपने 29 ਨੂੰ ਮਾਮੂ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੋ? ਤੂੰ ਚੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ 29 ਬਸ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੇ ਕੁਝ ਖਾ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਇਦਾਂ ਥੋੜੀ ਨਾ। ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਦੱਸੋ ਹੈ ਟਾਈਮ ਭਈਆ ਕਿਤੇ? ਚਲੋ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਚੱਲੋ। ਚਲੋ ਸਾਚੀ ਚੱਲ ਯਾਰ। ਕਿੱਥੇ ਸਾਚੀ? ग्रीन एवेन्यू भी जाते ਓ हैं। ਯਾਰ ਏਡੀ ਦੂਰ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ TNT ਵੀ ਜਾਣਾ ਵਾ। वजह ਓ ਯਾਰ ਮਾਸੀ ਨੂੰ ਵੀ 10 ਮਿੰਟ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਇੱਥੇ ਕਿਤੇ ਬਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿਤੇ ਲਾਗੇ? ਆ KFC ਆ ਆ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ ਮੈਕਡੋਨਲਡ। ਹਾਂ ਇਹ ਸਾਥ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣਾ। ਮੈਕਡੋਨਲਡ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ ਯਾਰ, ਕੋਈ ਦੇਸੀ ਸਮਥਿੰਗ। ਚਾਚਾ ਸਮੋਸੇ ਕਮੈਂਦੇ ਜਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਬਾਬਾ ਟਿੱਕਾ ਪਿਛਲੀ ਗਲੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਖਾਣੀ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਵੇਖ ਲਾ, ਆ ਜੀ ਫਿਲਮ ਸੁਣ ਲਓ। ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਕਹਿੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਘਰ ਬੈਠਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋ ਆਈਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਸਤਾ ਖਿਲਾਉਂਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਜ। ਆ ਦੇਖੋ ਬਾੜੇ ਸਰ ਸਾਧ ਹੈ ਇੰਦੋ ਰੋਜ਼ ਯਾਰ। ਕੀ ਸਰ ਸਾਧ? ਓਏ ਚਾਕਲੇਟ ਤੇ ਕੰਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਅੱਜ। ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਤੇ ਬੈਠਾ ਚਾਕਲੇਟ। ਚਲੋ ਜੀ ਚਲੋ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿਨੇ, ਚਲੋ ਮਾरो केक, अल्लाह ना अलग जी। इस टाइम हम मौजूद है जी, कितना गया जी? बाबा टिक्का फैसलाबाद, मशहूर मरूफ डिगरों का रेस्टोरेंट, जो कि अपनी शोहरत के लिए किसी और नाम का मोहताज नहीं है। बात ये हुई थी कि भाईजान हमें अपने रेस्टोरेंट से खाना खिलाएंगे, लेकिन गेड़ा से बाजब पाकिस्तानी होने नाते साढ़े थे। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਦੇਸੀ ਖਾਣਾ? देसी क्या ही नहीं, इससे क्या देखो खाना। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਦੇਸੀ ਖਾਣਾ? दसो जी नहीं ये ऐसी समझा खाना वा तू क्या पीछे चली गए? मैं कहा जे तेरे को नहीं जाना तो फिर ਅਸੀਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਬੈਠ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ ਭਾਈ। ਤੁਸੀਂ ਐਂਡਰਵੇਟ ਜੀ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਬਾਬਾ ਦੀ ਕਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ, ਆਰਡਰ ਅਸੀਂ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ, ਸਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਆਰਡਰ ਆਉਂਦਾ ਵਾ, ਰੋਟੀ ਖਾਵਾਂਗੇ ਨਾ, ਸਲਾਮ ਲਵਾਂਗੇ ਤੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਚੱਲ ਜਾ, ਬਸ ਦੈਟਸ ਇਟ। ਐਡੀ ਕੁਛ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਵਾ। नहीं जी, फाइनली हमारा ऑर्डर जो है वो पहुंच चुका है। शेफ साहब बहुत बेवरेजेस का मेन्यू कर रहे हैं आज की पार्टी है जी हमारे शेफ की तरफ से। ये हमारी पार्टी का जनाब शुरुआत होने लगी है। हाँ जी राइडर साहब, भुख तुहानू बहुत लगी थी, चलो बिस्मिल्लाह करो, फिर मोबाइल छो। आए जी, खाना खाते हैं, साथ साथ आपको अपडेट करते हैं इंशाल्लाह अज़ीज़। पहले कुछ खा लीजिए ना। बेवरेजेस ਦੱਸੋ ਕੀ ਬਣਾਣਾ? हाँ जी तुसी दसना जी, आज की पार्टी ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਣਾ। यार ਤੁਸੀਂ देखें जी, जो होस्ट होता है वो पार्टी को जो ऑर्गेनाइज करवाता है, जो दावत देता है उसने अरेंज करना होता है। ये बात सच्ची है ना? हाँ जी दसो। ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ। ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ। ਕਿਹੜੀ ਕੋਲ ਡਰਿੰਕ? रेगुलर कौन सी है? हाँ जी स्प्राइट है, स्प्राइट मिंट है आपके पास? स्प्राइट शादी है यार। 2 रेगुलर कोक कर दे, 1 मिनट मार्गरीटा कर। वाह वाह, चढ़ाइयां जी चढ़ाइयां, अज ते फड़े नहीं जा रहे शेफ आज ते। खाओ तो उधर देखो क्या होगा। अंदाजा करो यार, तुम अंदाजा करो। चलो जी बिस्मिल्लाह करते हैं, खाना खाते हैं जी। तो खाना खा के इंशाल्लाह अज़ीज़ फिर आपसे होती है मुलाकात। तब तक के लिए हमें इजाज़त दें, भुख सानू भी बहुत लगी है, खान दो कुछ यार, समझिया करो ना फिर। जी अल्हम्दुलिल्लाह जी, खाना बहुत अच्छा था। खाना अल्हम्दुलिल्लाह हो गया ख़त्म, खा गए हम, छड़िया सी कुछ नहीं। देखो देख रहे हो ना जवान, देख रहे हो ना, छड़ने वाले नहीं है। बाकी अल्लाह का शुक्र है जी। अब हम अगले पड़ाव के लिए निकलेंगे, ठीक है? कोई चीज़, थैंक यू। अगर मिंट मार्गरीटा पिया जा रहा है जी, मिंट मार्गरीटा, चेक करें आप, चेक करें, शेफ की हरकतें चेक करें आप। रोटी ऐसी खादी है, मिंट मार्गरीटा खुद पी जा रहा है। कहा था पीते हैं, आपने नहीं पिया।
चल आपको मैंने कहा था अपनी मैंने- मर्जी में मंगाया, आपने आपको मैंने आपके लिए अपनी मंगवाया मर्जी था। में मंगाया। आपके लिए इधर देख लो जी राइडर साहब ਨੂੰ ਰਾਈਡਰ ਦੇ ਦਵਾਲੇ ਹੋਇਆ दरअसल मसाले वाली ਮੌਜਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਜੀ, ਬਸ ਮੌਜਾਂ ਲੱਗੀਆਂ। ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕੋਈ ਪੁੱਛਣ ਦੱਸਣ ਵਾਲਾ नहीं है ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। जब आपने उसको कहा था 7 मिनट है तो वो उसने कहा नहीं है, इसलिए मैंने आपके लिए मिनट मार्गरीटा मंगवाया। भाई बहुत फर्क है मिंट मार्गरीटा में और 7 अप मिंट में। जो भी है मिलता जुलता है ना, मिनट तो सेम है ना दोनों का। मान लिया जी, मान लिया। लड़ाई तो है नहीं, रोटी को जी खा ली, अल्लाह का शुक्र है बेहतरीन। शेफ ने ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਝੂਠਾ ਨਹੀਂ ਬਸ ਮੰਨ ਦੋ ਦੇਖ ਲਓ ਜੀ, ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸ਼ੈਫ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਝੂਠਾ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੇ। ਹੈ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲੀ, ਦੱਸਦਾ ਨਹੀਂ ਰਾਈਡਰ ਬੋਲ। जी हम वापस जा रहे हैं जी, हमारे 2-3 काम थे, हमने वो कर लिए हैं। अब हम वापस जा रहे हैं जड़ावाला की तरफ। ये जो है मेट्रो प्रोजेक्ट स्टार्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन का काम फुल प्रूफ जारी है। मेट्रो प्रोजेक्ट जो है लेबर काम कर रही है धड़ाधड़, जिसकी वजह से आने जाने वालों के लिए थोड़ी सी जो है ना राहगीरों के लिए प्रॉब्लम है, लेकिन इंशाल्लाह बहुत जल्दी ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो जो है ना रास्ते की मुसाफिरों की जो दिक्कत है ट्रैवल की, वो मुकम्मल ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ये एक बहुत अच्छी सहूलत है। तो जैसे ये प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा, मेट्रो जो है चल पड़ेगी, तो इंशाल्लाह अज़ीज़ बहुत जल्द ये दुश्वारी ख़त्म हो जाएगी। लोग धड़ाधड़ काम कर रहे हैं जी। फैसलाबाद सिटी की जो मेट्रो है, देखते हैं ये प्रोजेक्ट कितना टाइम लेता है कंप्लीट होने में। तो देखें आप, दोनों तरफ कंस्ट्रक्शन जारी है रोड के। तमाम कभी सजे होती है, कभी खब्बे होती है, मतलब कभी दाएं हो जाते हैं, कभी बाएं हो जाते हैं, क्योंकि मुख्तलिफ जगह से रोड पे जो है कंस्ट्रक्शन जारी है। मट्टी कट्टा देख के हरकत। गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स तो काफ़ी ज़्यादा हैं डेवलपमेंट के लिए। तो जब आपको पता है डेवलपमेंट होती है, तो फिर थोड़ी सी तरक्की के लिए थोड़ी सी तंगी तो बर्दाश्त करनी पड़ती है। जैसे जैसे तरक्की की तरफ बंदा जाता है, फिर तंगियाँ तो साथ साथ आती हैं। ये वक्ती दुश्वारी है, देखें ट्रैक लगाया हुआ है उन्होंने। ये सामने फिर मेट्रो का प्रोजेक्ट है। ਤੁਸੀਂ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਸੁੱਤੇ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਵੀ ਤਾਂ ਲੋਕ ਨੇ ਵਿਚਾਰੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਪੈਣ, ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਛਿੱਟੇ ਪੈ ਰਹੇ ਨੇ। तामीराती काम तेज़ी से जारी है जी, तेज़ी से। आज का हमारा टूर था जी फैसलाबाद का, जो कि कंप्लीट हो गया है। इंशाल्लाह हम अगले 20 से 25 मिनट के दरमियान घर पहुंच जाएंगे वापस। हालत साड़ी ਤੁਹਾਡੇ सामने ही है ऑलरेडी, रस्ते ही तुहाडा शुगर मेला करते जावांगे। थल्लों नहीं लंघ जाओ भाई, थल्लों नहीं लंघ जाओ। देखा जी है ना चाचा जिंगू कितना काला लंघ गया ना उधर भी। इन्हें नहीं जाना, तुम भी उधर भी होकर लंघ जाओ। मनसूबा तो स्टार्ट हो चुका है जी, देखें कितने टाइम में कंप्लीट होता है। बाकी अल्लाह पाक हमारे मुल्क पे फजल फरमाए, हमें दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की दे, हमारे मुल्क पाक वतन पाकिस्तान को कायम व दायम रखें हमेशा। पानी डंडिया तो बचा के मैंने किसी बेचना मार दिया। चलें जी, आप हमारे साथ रहें, आपको साथ साथ सफ़र एंजॉय करवाते हैं, ठीक है। साथ साथ आपको चस दिलवाते हैं, मिट्टी कट्टे का, रोले रप्पे का, देख सकते हैं आप साथ साथ। अभी तो इंजॉय करना ही करना, आज तो खपना तुम भी तो नाल खपो ना थोड़ा यार, की कहते हो। हम जी पपुआना क्रॉस कर गए हैं। देखिए चांद का नज़ारा चेक करें आप, छोड़े सारी बात चेक करो जी, चांद देख रहे हैं आप। हमारा राइडर मोटरसाइकिल को हवा की रफ्तार से चलाते हुए कैमरामैन शानी राना के साथ
ਪਿਆ ਵੇਖ ਕੇ ਲੈਟ ਪੈਂਦੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਲੈਟ ਪੈਂਦੀ ਭਾਵੇਂ ਇਸ ਲਈ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ बहुत बुरे वाला जंप लगा है जी यकीन करें लक बराबर हो गया जंप ने एक लक 28 कर दिया हमका हमारा तो बाकी आप लोग भी हमेशा जब भी सफ़र करें तो ख्याल से अपना जो है ना देखें जी चेक करें सफ़र के तमाम जो है ना कायदे ज़वाबित अपने जो सेफ्टी मेजर हैं वो हमेशा चेक करके सफ़र करें अगर आप बाइक चलाते हैं तो अपनी हेलमेट वगैरह का ठीक है खास तौर पे अगर आप बाइक चलाते हैं तो स्पेशली तौर पे हेलमेट ज़रूर इस्तेमाल करें अपने बाइक को ठीक रखें अगर आप गाड़ी चलाते हैं तभी आप लेन डिसिप्लिन की हमेशा फॉलो करें अपने आप को भी बचाएं और दूसरों को भी बचाएं ये हम सब की जिम्मेदारी है एक अच्छे शहरी होने के नाते ठीक है और बाकी ये है कि जा रहे हैं और हम जा ही जा रहे हैं जब तक हम पहुंचेंगे नहीं तो ऑब्वियस सी बात है हम जा ही जाएंगे बस रेस लानी हो बात वाले ने लेकिन हमारे राइडर ने से बोला कि नहीं रेस नहीं हो सकती हमने किसी को जीतने देना ही नहीं है जब हम रोड पे हैं तो हम पहले पहुंचेंगे आपको बहुत अपडेट देती है कि इंशाल्लाह नदी हमारे साथ है स्टे ट्यून्ड